अरे ओ हीरो, कब तक ये साड़ी हुई साइकिल चलाएगा? दम हो तो एक हेलीकॉप्टर पर। लगता है इनकी औकात दिखानी पड़ेगी। अब मेहनत बोलेगी, जवाब आसमान देगा। मजबूत इरादा है तो आसमान को भी झुकना पड़ता है। अब आसमान में मेरा नाम उड़ेगा। आज मैं मेहनत कर रहा हूं तो मेरा नाम आसमान में हो। अब उड़ान आसमान की भी नहीं होगी, नाम भी ऊंचा। अभी तो शुरुआत है, जब उड़ेगी तो आसमान और दुनिया भी रास्ता छोड़ेगी।